ये थायराइड के लिए बहुत अच्छी है और जिनका वेट बढ़ने से गर्दन भारी हो गई, नेकलेस बन गए, यहाँ पे स्पॉट्स भी आ गए, उनके लिए अच्छी है। जिनको खराटे आते हैं, स्पेशली नोट कर लो खराटों वाले, खराटों के लिए बहुत अच्छी है। चलिए ऐसे बैठेंगे, ठीक है। ये अपना हाथ एक एड़ी पे, दूसरा दूसरी एड़ी पे, गर्दन पीछे लटका दी, रिलैक्स, लगा इफेक्टिव। रोज करेंगे, थायराइड है तो ठीक हो जाएगी, नहीं है तो होगी भी नहीं, बाकी बेनिफिट तो है ही।